नमस्कार मु डॉक्टर श्वेता पेडिट्रिशियन काली न्यूज रे कफ सिरप वाला न्यूज़टा देखला परे मते बहुत जन मेसेज करिसेंती बहुत जन सांग फैमिली मेंबर्स बहुत जन जूनियर्स जे जदि कफ सिरप न दबा हमें ता बदल रे कौन दबा कहीं एमती है आगुरी तो आम कफ सिरप दौलू के तो किसी असुविधा है एक्जाक्टली 2 वर्ष तल को पिलांकर काशर कारण नॉर्मल होता है ठंडा और कंजेशन कंजेशन माने हूँ ब्लॉक हो आम जोटा कहते नाक चुंटी जो निश्वास नबार असुविधा हवा तो 3 दिन 4 दिन काश न कमिले भी आम जो मेडिसिन दे था बहुत जन पेरेंट्स स्टोर रू कि काश सिरप देकी आसता अलरेडी आम पाखे पहुँचला बेलू से अलरेडी पाखे काश सिरप बोतलटा थाए एंड से कहते मैडम आप 2 दिन मेडिसिन देते कमिले तो मुझे काश सिरप देती तो ये जो न्यूज़टा आसी गोटे ह्यूज इम्पैक्ट पकेब मु एक्सपेक्ट कर गोटे पॉजिटिव इम्पैक्ट पकेब जे सतरे 2 वर्ष तौक पिला काश सिरप दरकार ना।